हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है आबिद के एंड वेलकम टू टेक्सोर। ओके, क्या आप अपने आईफोन के कीबोर्ड का साउंड ऑफ करना चाहते हैं? क्या आप जानना चाहते हैं आईफोन के कीबोर्ड की टोन कैसे बंद करें? तो वीडियो आपके लिए है। तो कीबोर्ड की टोन बंद करने के लिए सबसे पहले आप अपने फोन की सेटिंग्स में चले जाएं। सेटिंग्स में जाने के बाद यहां पर साउंड एंड हैप्टिक्स के ऑप्शन पर क्लिक करें। नीचे आप सिस्टम साउंड एंड हैप्टिक्स के ऑप्शन पर आ जाएं। यहां आप देख पाएंगे कीबोर्ड फीडबैक, इस पे क्लिक कर लें और यहां पर यह साउंड ऑन होगा तो इसे ऑफ कर दें। इसके बाद आप अपने कीबोर्ड को ऑन कर लें और टाइप करके देखें, आपका साउंड ऑफ हो जाएगा। अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं तो कमेंट में पूछ सकते हैं, मैं आपको उसका रिप्लाई दे दूंगा। वीडियो पसंद आई हो तो टेक्सोर को सब्सक्राइब जरूर कर दें।